वाहे गुरु। साहेब जीओ एक ओंकार सत नाम करता पुरख निर्भव निर्वैर अकाल मूरत अजूनी सैभं गुर प्रसाद जप आद सच जुगाद सच है भी सच नानक होसी भी सच जो हमारी विद होती मेरे सतगुरा साबित तुम हार जान हो आपे हम रुलते फिरते कोई बात ना पूछता गुर सतगुर संग कीरे हम थपे तन तन गुरु नानक जन केरा जित मिले चुके सब सोग संतापे दंडात बंदन अनेक बार सर्व कला समरथ दोलन ते रख हो प्रभु नानक दे कर हथ कहां बुद्ध प्रभ तुच्छ हमारी बरन सके मेहमान जो तिहारी हम ना सकत कर सिफत तुम्हारी आप ले हो तुम कथा सुधारी हम ना सकत कर सिफत तुम्हारी आप ले हो तुम कथा सुधारी सतनाम श्री वाहे गुरु साहिब जीओ तनासरी महला पंजवा घर बारवा एक ओंकार सतगुरु प्रसाद
वंदना हर वंदना गुण गावहु गोपाल राय वंदना हर वंदना गुण गावहु गोपाल राय रहाउ वटै भाग भेटे गुरुदेव कोट पराग मिटे हर सेवा चरण कमल जाका मन रपे सोग अगन तिस जन ना व्यापे सागर तरया साधु संगे निरपो नाम जपहु हर रंगे पार तन दुख किछ पाप ना फेड़े जाम जंदार ना आवे नेड़े तृष्णा अगन प्रभ आप पुजाई नानक उदरे प्रभ शरणाई तृष्णा अगन प्रभ आप पुजाई नानक उदरे प्रभ शरणाई तनासरी महला पंजवा घर बारवा एक ओंकार सतगुर प्रसाद वंदना हर वंदना वाहे गुरु जी का खालसा वाहे गुरु जी की फतेह। परम सन्मान योग सतगुरां दी साजी अते निवाजी गुरु का खास रूप गुरु खालसा गुरु संगत जीओ सतगुरु साहिब जी दी अपार कृपा नूं बख्शिश नूं प्राप्त करदिआं होइआं सतगुरु साहिब जी दे पावन अमृत वेले दे दीवाना अंदर हाजरी भर रहे हां जो साहिब श्री गुरु अर्जुन देव महाराज जी ने पावन अमृत वेले साडे गुरसिखां दे ताई जो पावन हुक्मनामा साहिब बख्शिया सी उस दी जिहड़ी पावन विचार है आपां रल मिल करके करन दा जतन करना है। सतगुरु साहिब जी ने साडे उपर ये महान बख्शिश कीती है भावें कि दुनिया दे अंदर बेअंत जिहड़े ग्रंथ हन वो लिखे और पढ़े जांदे हन पर जेड़ा विधि विधान सानू साडे सतगुरु साहिब जी ने दिता है कि भाई गुरसिखो जदों भी तुसी सतगुरु साहिब जी दे नाल कोई बचन करना होवे तां उस वेले बड़े प्रेम दे नाल जेड़ी बाणी दा पाठ करना ਇਹ ਮਾਨੋ ਗੁਰੂ ਦੇ ਨਾਲ ਗੱਲਾਂ ਕਰਨੀਆਂ ਹਨ ਗੁਰੂ ਦੇ ਨਾਲ ਵਿਚਾਰ ਵਟਾਂਦਰਾ ਕਰਨਾ ਹੈ। ਸਤਿਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਨੇ ਆਪ ਤਰਸ ਕਰਕੇ ਸਾਨੂੰ ਇਹ ਮਹਾਨ ਜਿਹੜਾ ਹੁਕਮਨਾਮਾ ਬਖਸ਼ਿਆ ਹੈ
जिस दे अंदर सतगुरु साहिब जी ने सानू ये गल दर्शाना कीती है, दसना कीती है कि संसार दे अंदर आपां वेखदे हां कि असी बहुत जाणिआं नूं नमस्कार करदे हां, सिर झुकाउणे हां, पर असल दे विच जिहड़ी नमस्कार है ਉਹ ਸਾਨੂੰ ਕਿਸ ਨੂੰ ਕਰਨਾ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ ਅਤੇ ਉਹ ਉਸ ਦਾ ਵਿਧੀ ਵਿਧਾਨ ਕੀ ਹੈ। ਜਦੋਂ ਅਸੀਂ ਪਾਵਨ ਗੁਰਬਾਣੀ ਨੂੰ ਪੜ੍ਹ ਕੇ ਸੁਣ ਕੇ ਵੇਖਦੇ ਹਾਂ ਅਤੇ ਸਤਿਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਦੀ ਪਾਵਨ ਗੁਰਬਾਣੀ ਦੇ ਅੰਦਰ ਸਾਹਿਬ ਸ਼੍ਰੀ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਦੇਵ ਮਹਾਰਾਜ ਜੀ ਨੇ ਇੱਕ ਸ਼ਬਦ ਦੇ ਰਾਹੀਂ ਇਸ ਗੱਲ ਨੂੰ ਸਪਸ਼ਟ ਕੀਤਾ ਹੈ ਕਿ ਸਿਮਲ ਰੁੱਖ ਸਰਾਇਰਾ ਅਤ ਦੀਰਘ ਅਤ ਮੁੱਚ, ਕਿ ਜਿਹੜਾ ਸਿਮਲ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਦਰਖਤ ਹੁੰਦਾ ਇਹ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਉੱਚਾ ਹੁੰਦਾ, ਪਰ ਉੱਚਾ ਹੋਣ ਦੇ ਬਾਵਜੂਦ ਵੀ ਇਹ ਬਹੁਤ ਚੀੜਾ ਹੁੰਦਾ ਅਤੇ ਨਾਲ ਇਹ ਉੱਚੇ ਹੋਣ ਦੇ ਮਾਣ ਕਰਕੇ ਓਏ ਜੇ ਆਵਹਿ ਆਸ ਕਰ ਜਾਹਿ ਨਿਰਾਸੇ ਕਿੱਤ, ਜੇ ਕਿਧਰੇ ਪੰਛੀ ਇਸ ਦੇ ਲਾਲ ਫੁੱਲ ਵੇਖ ਕਰਕੇ ਫਲਾਂ ਨੂੰ ਖਾਣ ਦੇ ਲਈ ਆਉਣ ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਨਿਰਾਸ਼ ਹੋ ਕੇ ਜਾਣਾ ਪੈਂਦਾ ਹੈ, ਪੰਛੀਆਂ ਨੂੰ ਕੋਈ ਫਲ ਹੀ ਨਹੀਂ ਮਿਲਦਾ। ਫਲ ਮਿਲਦਾ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਹੈ? ਕਿਉਂਕਿ ਫਲ ਫਿੱਕੇ ਫੁੱਲ ਬਕ ਬਕੇ, ਕੰਮ ਨਾ ਆਵਹਿ ਪੱਤ, ਕਿ ਉਹ ਉੱਚਾ ਹੋਣ ਦੇ ਮਾਣ ਕਰਕੇ ਉਸ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਫਲ ਨੇ ਉਹ ਫਿੱਕੇ ਜਿਹੇ ਹੁੰਦੇ ਆ, ਭਾਵ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਇੱਕ ਚਿੱਟਾ ਦੁੱਧ ਜਿਹਾ ਨਿਕਲਦਾ ਹੈ ਅਤੇ ਜਿਹੜੇ ਫੁੱਲ ਨੇ ਉਹ ਵੀ ਬਕ ਬਕੇ ਹੁੰਦੇ ਆ ਅਤੇ ਜਿਹੜੇ ਪੱਤਰੇ ਉਹ ਵੀ ਕਿਸੇ ਕੰਮੇ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦੇ। ਇਹ ਉਦਾਹਰਣ ਦੇ ਰਾਹੀਂ ਇਹ ਸਮਝਾਇਆ ਹੈ ਕਿ ਮਿੱਠਤ ਨੀਵੀਂ ਨਾਨਕਾ ਗੁਣ ਚੰਗਿਆਈਆ ਤੱਤ, ਪਰ ਕਹਿੰਦੇ ਕਿ ਇਸ ਦੇ ਉਲਟ ਜਿਹੜਾ ਬੇਰੀ ਦਾ ਦਰਖਤ ਹੈ ਉਹ ਭਾਵੇਂ ਨੀਵਾਂ ਝੁਕਿਆ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਪਰ ਫਿਰ ਵੀ ਉਸ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਬੇਰ ਨੇ ਉਹ ਮਿੱਠੇ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਅਤੇ ਲੋਕ ਬੜੇ ਸਵਾਦ ਦੇ ਨਾਲ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਖਾਂਦੇ ਹਨ। ਭਾਵ ਜੀਵਨ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਜਾਂਚ ਹੈ ਉਹ ਸਤਿਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਨੇ ਇਹ ਦੋ ਦਰਖਤਾਂ ਦੇ ਰਾਹੀਂ ਸਮਝਾਈ ਹੈ, ਕਿਉਂਕਿ ਸ਼੍ਰੀ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਦੇਵ ਮਹਾਰਾਜ ਜੀ ਨੀਵਿਆਂ ਦੇ ਯਾਰ ਨੇ। ਪਾਵਨ ਗੁਰਬਾਣੀ ਸ਼੍ਰੀ ਰਾਗ ਦੇ ਅੰਦਰ ਆਪਾਂ ਬਚਨ ਪੜ੍ਹਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਨੀਚਾ ਅੰਦਰ ਨੀਚ ਜਾਤ, ਨੀਚੀ ਹੂ ਅਤ ਨੀਚ, ਨਾਨਕ ਤਿੰਨ ਕੈ ਸੰਗ ਸਾਥ, ਵੱਡਿਆ ਸਿਉ ਕਿਆ ਰੀਸ, ਜਿੱਥੈ ਨੀਚ ਸਮਾਲੀਅਨ ਤਿੱਥੈ ਨਦਰ ਤੇਰੀ ਬਖਸੀਸ। ਇਹ ਹੈ ਸਾਹਿਬ ਸ਼੍ਰੀ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਦੇਵ ਮਹਾਰਾਜ ਜੀ ਦਾ ਸਿਧਾਂਤ। ਆਮ ਦੁਨੀਆਂ ਦੀ ਇਹ ਰਹੋ ਰੀਤੀ ਹੈ ਕਿ ਜਦੋਂ ਅਸੀਂ ਦੋਸਤੀ ਮਿੱਤਰਤਾ ਜਾਂ ਰਿਸ਼ਤੇਦਾਰੀ ਗੰਢਣੀ ਹੋਵੇ ਅਤੇ ਆਪਾਂ ਵੇਖਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਆਪਣੇ ਨਾਲੋਂ ਉੱਚਾ ਕੋਈ ਹੋਵੇ, ਪੈਸੇ ਕਰਕੇ, ਪੜ੍ਹਾਈ ਕਰਕੇ, ਜਾਇਦਾਦ ਕਰਕੇ, ਪਰ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਸਾਹਿਬ ਮਹਾਰਾਜ ਜੀ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਸਿਧਾਂਤ ਹੈ ਉਹ ਹੈ ਕਿ ਨੀਚਾ ਅੰਦਰ ਨੀਚ ਜਾਤ, ਨੀਚੀ ਹੂ ਅਤ ਨੀਚ। ਆਪਾਂ ਵਿਆਹਾਂ ਸ਼ਾਦੀਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੇਖਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਜਿਹੜੇ ਕੋਈ ਪੜ੍ਹੇ ਲਿਖੇ ਅਮੀਰ ਲੋਕ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਉਹ ਵੱਖਰੇ ਆਪਣੀਆਂ ਕੁਰਸੀਆਂ 'ਤੇ ਬੈਠੇ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਅਤੇ ਜਿਹੜੇ ਕੋਈ ਮੇਰੇ ਅਰਗੇ ਮਾਤੜ ਹੁੰਦੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਅੱਡ ਕੁਰਸੀਆਂ ਡਾਹੀਆਂ ਹੁੰਦੀਆਂ ਨੇ। ਪਰ ਸ਼੍ਰੀ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਦੇਵ ਮਹਾਰਾਜ ਜੀ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਸਿਧਾਂਤ ਇਹ ਆਖਦਾ ਹੈ ਕਿ ਮਿੱਠਤ ਨੀਵੀਂ ਨਾਨਕਾ, ਜਿਹੜਾ ਨਿਉਂ ਕੇ ਰਹਿਣਾ ਹੈ, ਮਨ ਦੇ ਅੰਦਰ ਹਲੀਮੀ ਧਾਰਨ ਕਰਨੀ ਹੈ,
ਉਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮਿੱਠਤਾਈ ਆਉਂਦੀ ਹੈ, ਪਿਆਰ ਪੁਣਾ ਆਉਂਦਾ ਹੈ। ਕਿਉਂਕਿ ਆਪਾਂ ਸੋਚ ਕੇ ਵੇਖ ਲੈਣਾ ਕਰੀਏ ਕਿ ਆਪਣੇ ਸਰੀਰ ਦੇ ਅੰਦਰ ਐਸੀ ਕਿਹੜੀ ਚੀਜ਼ ਹੈ ਜਿਸ ਦਾ ਅਸੀਂ ਹੰਕਾਰ ਕਰੀਏ। ਕਾਹਦਾ ਹੰਕਾਰ ਕਰਾਂਗੇ? ਸਾਡੇ ਸਰੀਰ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਗੰਦਗੀ ਨਿਕਲਦੀ ਹੈ। ਥੋੜ੍ਹੀ ਜਿਹੀ ਗਰਮੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਚਲੇ ਜਾਈਏ ਤੇ ਸਾਡਾ ਪਸੀਨਾ ਬਦਬੂ ਮਾਰਦਾ ਹੈ। ਨੱਕ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਸਾਡੇ ਮੁਸ਼ਕ ਆਉਂਦੀ ਹੈ, ਮੂੰਹ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਮੁਸ਼ਕ ਆਉਂਦੀ ਹੈ। ਸਾਡੇ ਸਰੀਰ ਦੇ ਅੰਦਰ ਐਸੀ ਕੋਈ ਚੀਜ਼ ਨਹੀਂ ਹੈ ਜਿਸ ਦੇ ਕਰਕੇ ਅਸੀਂ ਹੰਕਾਰ ਕਰੀਏ। ਤਾਂ ਕਰਕੇ ਸਤਿਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਨੇ ਜਿਹੜੀ ਅੰਦਰ ਦੀ ਔਰ ਬਾਹਰ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਨਿਮਰਤਾ ਹੈ ਇਸ ਨੂੰ ਪ੍ਰਵਾਨ ਕੀਤਾ ਹੈ। ਪਰ ਸਤਿਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਆਖਦੇ ਹਨ ਕਿ ਦੁਨੀਆ ਦੀ ਇੱਕ ਬੜੀ ਮਾੜੀ ਆਦਤ ਹੈ, ਸਭ ਕੋ ਨਿਵੇ ਆਪ ਕੋ ਪਰ ਕੋ ਨਿਵੇ ਨਾ ਕੋਏ, ਕਿ ਹਰ ਇੱਕ ਮਨੁੱਖ ਚਾਹੁੰਦਾ ਹੈ ਕਿ ਮੈਂ ਸਭ ਨੂੰ ਆਪਣੇ ਪੈਰੀ ਡੇਗ ਲਵਾਂ। ਪੈਸੇ ਦੇ ਬਲ ਕਰਕੇ, ਗਿਆਨ ਦੇ ਬਲ ਕਰਕੇ, ਆਪਣੀ ਸਰੀਰਕ ਤਾਕਤ ਦੇ ਕਰਕੇ ਮੈਂ ਦੂਸਰਿਆਂ ਨੂੰ ਨੀਵਾਂ ਚੁਕਾ ਦੇਵਾਂ। ਪਰ ਕੋ ਨਿਵੇ ਨਾ ਕੋਏ, ਪਰ ਆਪ ਕਿਸੇ ਗੁਰੂ ਪੀਰ ਦੇ ਚਰਨੀ ਡਿੱਗਣਾ ਨਹੀਂ ਚਾਹੁੰਦਾ। ਸਤਿਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਆਖਦੇ ਹਨ ਕਿ ਧਰ ਤਾ ਰਾਜੂ ਤੋਲੀਏ, ਨਿਵੇ ਸੋ ਗੌਰਾ ਹੋਏ। ਤੱਕੜੀ ਦੀ ਉਦਾਹਰਣ ਸਤਿਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਦੇਣਾ ਕਰਦੇ ਨੇ ਕਿ ਜਿਹੜਾ ਪਾਸਾ ਭਾਰੀ ਹੁੰਦਾ ਉਹ ਨੀਵਾਂ ਹੋ ਜਾਂਦਾ। ਉਸੇ ਪ੍ਰਕਾਰ ਆਮ ਉਦਾਹਰਣ, ਆਮ ਕਹਾਵਤ ਹੈ ਕਿ ਜਿਹੜਾ ਘੜਾ ਖਾਲੀ ਹੋਵੇ ਉਹੀ ਵਧੇਰੇ ਬੋਲਦਾ ਹੈ। ਜਦੋਂ ਉਸ ਘੜੇ ਦੇ ਅੰਦਰ ਗੁਣਾ ਰੂਪ ਪਾਣੀ ਆ ਜਾਵੇ ਫਿਰ ਉਹ ਬਹੁਤਾ ਬੋਲਣੋਂ, ਬਹੁਤੀ ਆਵਾਜ਼ ਕਰਨੋਂ ਬੰਦ ਕਰ ਦਿੰਦਾ। ਉਸੇ ਪ੍ਰਕਾਰ ਸਾਡੇ ਮਨੁੱਖਾਂ ਦਾ ਸੁਭਾਅ ਹੈ, ਜਿਵੇਂ ਜਿਵੇਂ ਇਸ ਦੇ ਅੰਦਰ ਦੈਵੀ ਗੁਣ, ਚੰਗੇ ਗੁਣ ਆਉਂਦੇ ਰਹਿਣਗੇ ਉਨਾ ਹੀ ਇਹ ਨਿਮਰਤਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਰਹਿਣਾ ਜਿਉਣਾ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰਦਾ ਹੈ। ਪਰ ਨਾਲ ਸਤਿਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਨੇ ਇੱਕ ਹੋਰ ਵਿਲੱਖਣ ਵੀ ਗੱਲ ਆਖੀ ਹੈ ਕਿ ਕਈ ਵਾਰ ਸੰਸਾਰ ਦੇ ਅੰਦਰ ਇਹ ਗੱਲ ਵੀ ਵਰਤ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਕਿ ਅਪਰਾਧੀ ਦੂਣਾ ਨਿਵੇ ਜਿਉ ਹੰਤਾ ਮਿਰਗਾਹੇ, ਕਿ ਜਿਹੜਾ ਅਪਰਾਧੀ ਮਨੁੱਖ ਹੈ ਜਿਸ ਦੇ ਮਨ ਵਿੱਚ ਕਪਟ ਹੋਵੇ ਕਈ ਵਾਰ ਉਹ ਮਨੁੱਖ ਹੋਰਾਂ ਦੇ ਨਾਲੋਂ ਦੁੱਗਣਾ ਨਿਆਉਂਦਾ ਹੈ। ਉਹ ਇਹ ਸਾਬਤ ਕਰਦਾ ਹੈ ਕਿ ਸ਼ਾਇਦ ਮੈਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਨਿਮਰਤਾਵਾਨ ਹਾਂ। ਪਰ ਉਦਾਹਰਣ ਦਿੰਦੇ ਹਨ ਜੋ ਹੰਤਾ ਮਿਰਗਾਹੇ, ਜਦੋਂ ਸ਼ਿਕਾਰੀ ਮਿਰਗ ਨੂੰ ਮਾਰਨ ਦੇ ਲਈ ਤੀਰ ਕੱਸਦਾ ਹੈ ਅਤੇ ਨਾਲ ਨਾਲ ਉਹ ਝੁਕਦਾ ਹੈ ਕਿ ਚੰਗੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਤੀਰ ਵੱਜੇ, ਪਰ ਉੱਥੇ ਜਿਹੜਾ ਉਸ ਦਾ ਝੁਕਣਾ ਹੈ ਉਹ ਮਾੜਾ ਹੈ, ਮਾੜੀ ਬਿਰਤੀ ਹੈ। ਉਹ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਮਾਰਨ ਲਈ, ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਘਾਤ ਲਾਉਣ ਦੇ ਲਈ, ਦਾ ਲਾਉਣ ਦੇ ਲਈ ਝੁਕ ਰਿਹਾ ਹੈ। ਸਤਿਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਆਖਦੇ ਹਨ ਕਿ ਸੀਸ ਨਿਵਾਇਆ ਕਿਆ ਥੀਐ ਜਾਂ ਹਿਰਦੈ ਕੁਸੁੱਧੇ ਜਾਹੇ, ਜੇ ਸਾਡੇ ਮਨ ਦੇ ਅੰਦਰ ਖੋਟ ਤਾਈ ਬਣੀ ਹੋਈ ਹੈ, ਜੇ ਸਾਡੇ ਮਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਪਟ ਹੈ ਅਤੇ ਜਿਹੜਾ ਨਮਸਕਾਰ ਕਰਨਾ, ਮੱਥਾ ਟੇਕਣਾ, ਜਿਵੇਂ ਇੱਕ ਗੋਲਾ ਚਲਾਉਣ ਵਾਲਾ ਜਿਹੜਾ ਮਨੁੱਖ ਹੁੰਦਾ ਜਦੋਂ ਤੋਪ ਚਲਾਉਂਦੇ ਹਨ, ਤੋਪ ਚਲਾਉਣ ਵਾਲਾ ਮਨੁੱਖ ਝੁੱਕ ਕਰਕੇ ਅੱਗ ਲਾਉਂਦਾ ਹੈ, ਪਰ ਉੱਥੇ ਉਸ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਝੁਕਣਾ ਹੈ ਉਹ ਮਾੜੀ ਬਿਰਤੀ ਕਰਕੇ ਹੈ, ਉਹ ਕਿਸੇ ਦਾ ਨੁਕਸਾਨ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਹੈ। ਇਸ ਲਈ ਸਤਿਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਨੇ ਸਿਰਫ ਬਾਹਰ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਨਿਮਰਤਾ ਹੈ ਉਸ ਨੂੰ ਪ੍ਰਵਾਨ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ। ਸਤਿਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਦੇਖਦੇ ਹਨ ਕਿ ਮਨ ਸਾਚਾ, ਮੁਖ ਸਾਚਾ ਸੋਏ,
अवर न पेखै एकस बिन कोए। ऐसा जेड़ा मनुख है सतगुरु साहिब जी ने उसनू प्रवानगी दिती है। सतगुरु साहिब जी श्री गुरु अर्जुन देव महाराज जी नू गुरसिखा ने एक वार ये सवाल किया कि सतगुरु साहिब जीओ संसार दे विच आपां वेखदे हां कि जिहड़े लोग हन कई मनुख मनुखां नू नमस्कार करदे ने, कई लोग मड़िया मसाणिया होर देवी देवतियां नू पूजदे हन। आप जी साडे ताईं दसना करो कि जिहड़ी नमस्कार है वह किस नू करनी चाहीदी है। देखो ये जेडे पावन बोल हन ये उस बाणी दे विच लिखे हुए हन जिस बाणी नू आपा आके नमस्कार करदे हां। कोई कल नू आके एक ये ना आखना कि ये जेड़ा मड़िया मसाणिया दी तुसी गल करदे हो ये तां सतगुरां ने आखी ही नहीं। सतगुरु साहिब जी सानू समझाना करदे हन कि जेड़ी नमस्कार है वो किसनू करनी चाहीदी है। वो जिवें भी सतगुरु साहिब जी पावन बचन आख रहे हन मन बिरतियां नू एकागर करके श्रवण करना करिए जी। तनासरी महला पंजवा घर बारवा। सतगुरु साहिब जी तनासरी राग दे अंदर बाहर में सुर ताल दे अंदर सतगुरु श्री गुरु अर्जुन देव महाराज जी पावन बचन उचार दे हन। एक ओंकार सतगुरु प्रसाद। वो जेड़ा एक अदुती स्वरूप परमेश्वर वाहे गुरु जेड़ा सतगुरु साहिब जी दी कृपा प्रसाद मैंने कृपा दे नाल प्राप्त होना करदा है। बंदना हर बंदना। सतगुरु साहिब जी पावन शब्द हुकमनामे साहिब दी प्रारंभता दे विच बचन करदे हन क्योंकि गुरसिखा ने जेड़ा सवाल कीता सी कि सतगुरु जी सानू दसना करो कि नमस्कार किसनू करनी है। बंदना दा अर्थ हुंदा है नमस्कार। पहली जेड़ा शब्द ये बंदना है ये है सवाल रूप दे विच कि बंदना भाव जेड़ी नमस्कार है वो किसनू करनी है, किस दे अग्गे झुकना है। सतगुरु जी अगे लिखते ने हर बंदना कि जेड़ा वो हरि वाहेगुरु परमेश्वर है उसनू जेड़ी नमस्कार है वो करना करो। ओही साडे जेड़े उल्टे लेख हन उन्हां नू सिद्धियां करन वाला है। एक बार साहिब श्री गुरु गोबिंद सिंह महाराज जी दे हजूर एक मुसलमान काजी सलारदीन सतगुरु साहिब जी दी संगत देखण दे लई आया। आके की वेखदा है कि दूर दुराडियां तो संगतां आ करके सतगुरु साहिब जी नूं नमस्कारां करदियां ने ते सतगुरु साहिब जी उन्हां दी भावना नूं वेख करके जेड़े सुखां दी बख्शिश है वो करदे ने ते नाल नाल उन्हां दे जेड़े माड़े कीते हुए कर्म हन उन्हां नूं कटदे जा रहे ने। ये वेखदियां वेखदियां काजी दे मन दे अंदर सवाल पैदा होया कि सतगुरु साहिब जी इदां किवें कर सकदे हन। सतगुरु साहिब जी नूं इस काजी सलारदीन ने सवाल किया कि सतगुरु साहिब जी मैं वेख रहा हाँ कि तुसी गुरसिखा नूं बड़ियां महान बख्शिशां सुख दे रहे हो ते नाल उन्हां दे दुख और पाप वो कटदे जा रहे हो।
पर ये दसना करो कि जे उन्होंने पाप किते हन, जे उन्होंने माड़े कर्म हन, ते वो आपे फल भोग लैणगे, आपे कर्म सिद्धे कर लैणगे। सतगुरु साहिब जी ने इदा किया कि तोशे खाने दे विचों एक मोहर और एक कागज लैके आंदा। उस काजी नूं आखिया कि ये जेड़ी मोहर है इस दे उपर जेड़े अखर लिखे हुए ने वो पढ़ के सुनाओ। काजी आखन लगा कि सतगुरु जी इस दे जेड़े अखर उल्टे हन ये पढ़े नहीं जा सकते। सतगुरु साहिब जी ने वो जेड़ी मोहर है वो कागज दे उपर ला दिती। फिर सतगुरु ने आखिया कि हुण पढ़ के विखा। उस काजी ने झटपट पढ़ देना कीते क्योंकि जेड़े मोहर दे जेड़े अखर ने तुसी जानते हो वो पुठे हुंदे हन। जदों उसनू कागज दे उपर ला दिता जावे तां वो सिद्धे हो करके लगदे हन। सतगुरु साहिब जी आखन लगे कि काजी जी इसे प्रकार असी कर रहे हाँ कि भावें गुरसिखां दे जेड़े पिछले जन्मां दे करके जेड़े पाप हन वो वधेरे होण करके जेड़े कर्म हन वो उल्टे होए होए ने, पर जेड़ा भी सतगुरु श्री गुरु नानक दे महाराज जी दे उपर भावना रख करके इस दर घर दे विच आवेगा उस दे जेड़े उल्टे लेख हन मत्थे दे वो सिद्धे होने शुरू हो जाणगे। तां करके सतगुरु साहिब जी ने ये बचन आखे हन, दंडौत बंधन अनक बार सर्ब कला समरथ, जेड़ा सारियां शक्तियां दा समर्थावान वाहिगुरु है उस नूं दंडौत बंधन अनक बार अनेकां वार उस वाहिगुरु नूं नमस्कार करना करो। इत्थे सतगुरु साहिब जी बचन कर रहे हन कि बंदना हर बंदना कि उस वाहिगुरु नूं जेड़ी नमस्कार है वो करना करो। जेड़ा बंद ना जिस दे नाम नूं जपन करके, जिस दी बंदगी करन करके जेड़े पए हुए सानू बंधन हन उन्हां दी निवृत्ति हो जांदी है, वो नाश हो जांदे आ। ऐसे हरी वाहिगुरु परमेश्वर नूं जेड़ी नमस्कार है वो करना करो। गुण गावहो गोपाल राय। फिर सतगुरु साहिब जी नूं गुरसिखां ने यह सवाल किया कि सतगुरु साहिब जी ये भी दसना करो कि जेड़े गुण हन वह असी किस दे गाया करिए। कई लोग अपने तो वड्डे मनुखां दे गुण गाउंदे हन, किसे दा पैसा वेख के, किसे दी ऐशो आराम जिंदगी वेख के गुण गाउंदे आ। तुसी साडे ताईं दसना करो कि किस दे असी गुण गाइए। सतगुरु साहिब जी आखन लगे कि गुण गावो गोपाल राय। वह जेड़ा राजा स्वरूप इस धरती दी पालना करन वाला जेड़ा वाहिगुरु है उस दे गुणा नूं गौणा करो। ते जेड़ा भी गुरसिख भावना दे नाल परमेश्वर वाहिगुरु दे सरगुण स्वरूप आदि श्री गुरु ग्रंथ साहिब महाराज जी नूं नमस्कार करेगा और सतगुरु साहिब जी तो सिखिया लै करके परमेश्वर वाहिगुरु दे गुणा नूं गायन करेगा, उस दा जेड़ा मन है रहाओ मैंने टका दे विच आ जाना करेगा। उस दा जेड़ा भटकदा होया मन है, मन दे अंदर चलदियां होईयां जिहड़ियां बुरियां विचारां हन उस दे वल्लों टिका शांति आ जाना करेगी।
रहाओ। इस प्रकार रहाओ विश्राम दे करके सतगुरु साहिब जी और गुणा नु गौण करके रहाओ मैंने टका आ जाना करेगा। वटे भाग पेटे गुरुदेव। सतगुरु साहिब जी आखदे हन कि मनुख दी ए एक फितरत है कि जेड़ा भी मनुख इस संसार दे उपर जन्म लै के आया है इस गल नूं तां समझ लैणा करो कि साढ़े ऐसे कुछ कर्म हन जिस दे करके असी परमेश्वर वाहिगुरु दे सरूप दे अंदर मिल नहीं सके तां करके साढ़ा जन्म होया है। पर जन्म तो बाद दी सतगुरु साहिब जी आखदे हन कि वड्डा भाग भेटे गुरदेवा नमस्कार करन दे नाल परमेश्वर वाहिगुरु दे गुणा दी सिफत तो सलाह करन करके जिन्हां दे माड़े भाग भी वड्डे भाग बन जांदे हन उन्हां नूं जिहड़े प्रकाश रूप ज्ञान देण वाले गुरु साहिबान जी हन उन्हां दा मिलाप हो जाना करदा है। कोट पराध मिटे हर सेवा। सतगुरु साहिब जी आखदे हन कि जेड़े मनुख हरि परमेश्वर वाहिगुरु दे निर्गुण स्वरूप दी नाम जपन रूप जेड़े सेवा करदे हन और सरगुण स्वरूप दी प्रकाश रूप सेवा दरबार साहिब दियां दरियां झाड़न दी सेवा पौड़ियां साफ करन दी सेवा चरण कुंड साफ करन दी सेवा दास इत्थे बेनती करदा ही जावे कि मातावां भैणा और वीर बुजुर्ग इस गल दी भी आपां गौर रखिए कि जेड़ियां पौड़ियां जेड़ा चरण कुंड असी टप के दरबार साहिब दे विच हाजर हुन्ने हां उस दी जेड़ी साफ सफाई रखनी साडा सारियां दा फर्ज बनदा है। जिवें असीं घर दियां पौड़ियां बड़ियां साफ सुथरियां करके रखदे हां उसे प्रकार जो गुरद्वारा साहिब है ये सारियां दा अपना सांझे रूप दे अंदर घर है जिस दी सांभ संभाल करनी साडा सारियां दा पहले आधार ते जिहड़ा फर्ज है वह बनता है। इसलिए सतगुरु साहिब जी आखदे हन कि जिन्हां ने निर्गुण और सरगुण परमेश्वर वाहिगुरु दे दोवें रूपां दी सेवा करना कीती उन्हां दे कोट अपराध मिटे उन्हां दे जिहड़े करोड़ां ही पाप हन अपराध हन ਉਹ ਮਿਟ ਜਾਣਾ ਕਰਦੇ ਹਨ ਦੂਰ ਹੋ ਜਾਣਾ ਕਰਦੇ ਹਨ। ਚਰਨ ਕਮਲ ਜਾ ਕਾ ਮਨ ਰਾਪੈ। ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਗੁਰਮੁਖ ਪਿਆਰਿਆਂ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਮਨ ਹੈ ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਦੇ ਨਾਮ ਰੂਪੀ ਚਰਨ ਕਮਲਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਰਾਪੈ ਮਿਹਣੇ ਰੰਗਿਆ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੇ ਮਨ ਦੇ ਅੰਦਰ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਦੀ ਯਾਦ ਆ ਜਾਂਦੀ ਹੈ। असी नाम इस लई जपना है कि वाहिगुरु की जेड़ी याद है वह साढ़े मन के अंदर वस जावे क्योंकि वाहिगुरु की याद का मन के विच वसण का सानू ये फल मिलेगा कि जिमें मन लैना करो कि जिमें असी कमरे के विच दो मनुख बैठे होइए ते उस वेले आपां कोई भी जेड़ी गलती है शरारत है वो नहीं करांगे। सानू ये पता हुंदा कि जेड़ा मेरे नाल मनुख है वो मेरियां कमियां नू वेख ना लेना करे। उसे प्रकार जे साडे शरीर दे अंदर एक तां असी आप साडा सूक्ष्म शरीर वसदा है कम करदा है इस दे नाल नाल जदों असी परमेश्वर वाहिगुरु नूं प्रतख रूप दे अंदर अपने मन दे अंदर महसूस करांगे याद करांगे
फिर साढ़े जीवन दे विच्चों जेड़े पाप हन अपराध हन वो अपने आप घटने शुरू हो जाएंगे। फिर साढ़े मन दे अंदर एक सलाहकार बैठ जाएगा जेड़ा सानू दसेगा कि जे तुसी माड़ा कर्म करोगे तो ये फल होवेगा, जे चंगा करोगे तो यह फल होवेगा। सतगुरु साहिब जी आखते हैं कि जिन्हों का मन हरि परमेशर वाहेगुरु के नाम रूपी चरण कमलों के विच रंगिया जाता है, सोग अगन तिस जान ना व्यापै। ऐसे रंगे हुए मनुखां दा जेड़ा मन है उन्हां नूं फिर ये प्राप्ति हुंदी है, तिस जान सोग अगन ना व्यापै। उन्हां मनुखां नूं जेड़ी गमी दी दुखां दी जेड़ी अग्नि है वो व्यापदी नहीं है, लगदी नहीं है। पहली गल ते उन्हां दे जीवन विच दुख आउंदे ही नहीं हन, जे आ भी जाण ते उन्हां नूं वो बड़ी खुशी खुशी हस के सहार लैणा करदे हन। सागर तरिया साधु संगे। सतगुरु साहिब जी इस संसार समुंदर नूं तारण दी एक जेड़ा तौर तरीका है, विधि विधान है, वो दसदे हन। सरिया साधु संगे, जिन्हां दे जीवन दे अंदर जेड़े नाम जपण वाले गुरमुख प्यारे साधु महात्मा दी जिन्हां नूं संगत प्राप्त हो जांदी है, वो इस संसार सागर नूं जिवें सागर दे अंदर बड़े वड्डे वड्डे मगरमच्छ हुंदे हन, बड़े होर जेड़े जहरीले जीव जंतु हन वो वसदे हन। उसे प्रकार ये जेड़ा संसार है इस दे अंदर काम क्रोध लोभ मोह अहंकार ये जेड़े पंज ये बड़े वड्डे मगरमच्छ हन, ते जेड़ा ईरखा द्वेष निंदा चुगली ये हन छोटे सूक्ष्म जीव जंतु जेड़े जहरीले हन। क्योंकि जेड़ी मनुख दे जीवन दे अंदर जेड़ी निंदिया है ये भी साड़ा बहुता समा और बहुता जीवन खराब कर दिंदी है। निंदिया करन दा मतलब ये हुंदा है कि जेड़ी विचार असी अपने आप नू समा देना है उस समय विच ही असी दूसरियां दी विचार करदे हाँ ते अपनियां मन घड़त विचारां करके दूजियां दी बुराई करदे हाँ। पर सतगुरु साहिब जी आखदे हन कि जेड़े मनुख साधु महात्मावां दी संगत दे विच पै जांदे हन, गुरु की हजूरी विच आ करके कथा विचार सुन दे सेवा सिमरन विच समा सफला कर दे ने, उन्हां नूं सागर तरिए उन्हां दे लई ए जेड़ा संसार समुंदर है वो सौखियां ही गां दी पौड़ दे वांग तरिया जांदा है। निरभउ नाम जप हो हर रंगे। सतगुरु साहिब जी आखते हैं कि हरि परमेशर वाहिगुरु के रंग दे विच रंग करके वो जेड़ा हरि वाहिगुरु का नाम है वो जेड़ा वाहिगुरु निरभउ है उसका जेड़ा नाम है उसनों जपना करो, ते जपदियां जपदियां तुहानू भी जेड़ी डर तो भय तो रहत जेड़ी पदवी है वो प्राप्त हो जाना करेगी। पार धन दुख किछ पाप ना फेड़े। जेड़े गुरमुख गुरु की संगत विच आउंदे ने साधु महात्मावां दी संगत विच बैठ के नाम जपदे हन गुरबाणी सेवा सिमरन विच अपना समा सफला करदे हन उन्हां दा जीवन कैसा बन जांदा है,
पर धन दुख किस पाप ना फेड़े कि उन्हां नूं जेड़ा पराया धन है ते पराया जेड़ा धन देखण रूप जेड़ा दोष है इस तरह दे जेड़े बजर पाप ने वह फेड़े मैने प्रभावित नहीं करते लागे नहीं आते उन्हां दे जीवन दे विचों जेड़ा माड़े कर्मां नूं करन दा मन है वह अपने आप ढल जाता है नाश हो जाता है क्योंकि आपां पहला पिछे विचार कर ही आए हाँ कि जदों साडे मन भटकदे होए मन दे अंदर एक उस शांत रूप परमेशर दी याद वस जावेगी तदों फिर साडा जेड़ा पापां दे वलों छुटकारा हो सकता है। सतगुरु साहिब जी आखदे हन कि नाम जपन करके सानू जेड़ा पराया धन ते पराया तन रूप जेड़ा दोष है इस तरह दे जेड़े बजर पाप वो नेड़े नहीं आंदे जम जंदार ना आवे नेड़े। तृष्णा अगन प्रभ आप बुझाई। सो इस प्रकार जम जंदार ना आवे नेड़े। फिर सतगुरु साहिब जी आखदे हन के नाम जपन करके जेड़े जम हन जंदारे दा अर्थ हुंदा है कि जिंद आर साड़ी जिंद दे आर मैने वैरी जेड़े जमदूत हन जेड़े सानू इस लोक तो परलोक विच खड़दे हन। साहिब श्री गुरु गोबिंद सिंह महाराज जी दे वाक हन कि जेड़ा मेरा गुरु का प्यारा अमृत शक करके पंजा ककारां दा धारनी होवेगा चार बजर कुरहतां तो बचिया रवेगा और नितनेम बाणियां दा नितनेमी होवेगा ऐसा जेड़ा नाम जपण वाला गुरमुख प्यारा उस नूं कदे भी जेड़े जमदूत हन वह नहीं लैण आउंदे उस नूं आप खुद जेड़े पंज प्यारे साहिबान हन ਉਹ ਬੜੇ ਸਤਿਕਾਰ ਦੇ ਨਾਲ ਲੈਣ ਆਉਂਦੇ ਆ ਜਿਸ ਨੂੰ ਪਾਵਨ ਗੁਰਬਾਣੀ ਆਖਦੀ ਹੈ ਕਿ ਰੇ ਰੇ ਦਰਗਹਿ ਕਹਿ ਨਾ ਕੋ ਆਓ ਬੈਠ ਆਦਰ ਸੁਭ ਦੇਉ ਸਾਰੇ ਹੀ ਜਮਦੂਤ ਆਦਿਕ ਸਤਿਕਾਰ ਪਏ ਫਿਰ ਕਰਦੇ ਹਨ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਨੇੜੇ ਫਿਰ ਜਿੰਦ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਵੈਰੀ ਜਮਦੂਤ ਉਹ ਵੀ ਨਹੀਂ ਆਉਣਾ ਕਰਦੇ। आप परमेश्वर वाहे गुरु जेड़ा प्रभु मालक है वो आप ही अपने सेवकां दी जेड़ी तृष्णा रूपी अग्नि है उस नूं बुझा देना करदे हन। नानक उधरे प्रभ शरणाई। इस प्रकार सतगुरु साहिब जी आखदे हन कि जिन्हां ने परमेश्वर वाहेगुरु दी शरण लै लैना कीती है उही इस संसार समुंदर तो उधर सकदे हन पार हो सकदे हन। इत्थे सतगुरु साहिब जी ने विद्वानां दी जेड़ी एक कथा दी एक विद्वता दी रीति है जिस दा नाम है उपक्रम उपसंहार कि जिस जगह तो जिस गल तो विचार दी प्रारंभता होवे उत्थे ही समाप्ति करनी। पहला जेड़ा शब्द है वह है बंदना कि बंदना तो ये जेड़ा शब्द है शुरू हो करके नाम दी गल करदे हन पापा तो बचन दी गल करदे हन परमेश्वर वाहेगुरु दे चरण कमलां विच जुड़न दी गल करके फिर आखर दे विच समाप्ति कर दित्ती सरनाई कि आखर उस दी शरण दे विच पै करके नमस्कार करनी यही एक शुरुआत ते यही एक अखीरी पुना है जेड़ा असी अपने जीवन दे विच निभाउणा है। असी सतगुरु साहिब जी दे चरण कमलां विच अरदास बेनती करिए कि सतगुरु साहिब जीओ
साढ़े उपर कृपा मेहर करके सानू जेड़ी बाहर दी निम्रता दे नाल नाल अंदर दी जेड़ी निम्रता है हलीमी है वो बख्श देना करो जिस दे करके साडा लोक सुखिया परलोक सुहेला हो सके। विचारा करदियां तू होइया बेअंत भुलां दी खिमा आप गुरु की संगत सतगुरु साहिब जी बख्शन हन बख्शन जोग हन बख्श लैणा जी। अखीरलियां पंक्तियां पढ़ के समाप्ति करना करिए जी। कृष्णा अगन प्रभ आप बुझाई नानक उदरे प्रभ शरणाई। वाहेगुरु जी का खालसा वाहेगुरु जी की फतेह।